my channel. So today I come with my new video that is Chowmin hakka noodles रेसिपी। तो इस रेसिपी बनाना बहुत ही सिंपल है एंड बहुत डिलीशियस रेसिपी बनेगी। तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम लोग चाउमीन बनाने के लिए लेंगे चाउमीन, क्योंकि चाउमीन बगैर चाउमीन बन नहीं सकती है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे लेंगे ये कैरेट, जिसको मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। एंड कुछ बैकग्राउंड में वॉइस आ रही है, प्लीज़ इसको इग्नोर करिएगा बिकॉज घर के बाहर कुछ काम चल रहे हैं। एंड ये है कैबेज और कैप्सिकम, जिसको मैंने अच्छे से काट लिया है। एंड ये ऑयल है। उसके बाद ये चिली सॉस, जिसको कि बहुत ही ऑप्शनल है, ये मेरे पास था तो मैंने डाल दिया। टोमेटो केचप ये भी ऑप्शनल है, बट इससे वेजिटेबल्स में थोड़ा सॉसी टेस्ट आता है तो मैंने डाल दिया इसको। डार्क सोया सॉस, इससे लुक एंड टेस्ट भी और अच्छा हो जाता है। पता का आपके पास लेंगे तो कोई बात नहीं, आप नहीं भी डालें तो भी कोई बात नहीं है। फिर है ये सॉल्ट, पिंच ऑफ सॉल्ट मैं डालूंगी। अभी तो शायद पिंच ऑफ सॉल्ट नहीं है, तो बहुत ढेर सारे इसमें है, बट मैं डालूंगी तो पिंच ऑफ सॉल्ट डालूंगी। एंड ये है ये चाउमीन मसाला, जिसको मैंने इस पर रख लिया है। तो अब हम लोग वीडियो को अपनी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने चाउमीन को बॉईल करने के लिए ले लिया है वाटर। एंड अब इसमें डालूंगी मैं सॉल्ट एंड ऑयल डाल दूंगी। थोड़ा सॉल्ट डालेंगे यहाँ पे हम लोग। मैंने इसको इसलिए डाला है बिकॉज इससे चाउमीन जो आपकी चिपकने नहीं पाती है एंड ये खिली खिली बनती है। तो मैं यहाँ पे डाल दिया है एंड अब हम लोग इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे ये पानी एकदम अच्छे से बॉईल हो चुका है एंड अब हम लोग इसमें अपनी चाउमीन को डाल देंगे। तो चाउमीन को डालने के बाद हम लोग इसे फिर से थोड़ा सा और बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारी चाउमीन जो एकदम अच्छे से बॉईल हो चुकी है, तो अब हम लोग इसे वाटर को ड्रेन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें चाउमीन को एक बड़े से ड्रेनर में ड्रेन कर चुके हैं मैं। एंड अब आपको ये ध्यान रखना है कि आपका ड्रेनर जो है बड़ा होना चाहिए, तो उसमें आपको ये फैल के आएगी, चिपकने नहीं पाएगी। बट अगर आपके पास छोटा ड्रेनर है तो आप उसमें थोड़ी थोड़ी करके डालिए, फिर एक प्लेट में करते चाहिए। तो इससे क्या होगा कि आपकी इसमें भी खिली खिली बनेगी। आप देख सकते हैं कितनी खिली है ये। तो अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई एंड इसमें अब मैं डालूंगी ये ऑयल, जितने बचा ऑयल सब मैंने डाल दिया। बता दूँ जैसे आपको कि यहाँ मैंने 1 टीस्पून ऑयल डाला है। एंड सिंपल मेथड, अगर आप 1 पैकेट बनाए तो 1 स्पून ऑयल डालें, 2 पैकेट चावल बनाए 2 स्पून डालें, 3 4 5। तो यहाँ पे ये ऑयल बहुत रखते हैं इसमें क्योंकि मैं तो डर गई थी और पीछे से मारे गई थी। आप लोगों ने देखा नहीं बिहाइंड द सीन, देखते तो आप लोग भी हंसते लगते। तो फिलहाल मैं डाल दिया।